5 स्टार होटल में पेट भर के खाने पर और एक ढाबे के अंदर खाने पर कितने का बिल आएगा। इसीलिए मैं आ गया स्टॉल पे जहाँ मुझे ये थाली मिली जिसमें 2 सब्जी, 2 पराठे, अचार और सलाद था और इसकी प्राइस है सिर्फ 40 रुपए और सब्जी का स्वाद भी बढ़िया लगा मुझे। फिर 5 स्टार के लिए मैं आ गया दिल्ली के ताज होटल में जो अंदर से देखने में मस्त लग रहा था। फिर महंगे से मेन्यू में देख के पनीर की सब्जी और 2 नान ऑर्डर कर दिए और तब तक मैं ताज होटल का पानी पी रहा था, मगर पानी का टेस्ट बहुत अजीब सा था। फिर गोल गोल पापड़ और सलाद मिले जिसके बाद हमारा खाना आ चुका है और खाने का टेस्ट तो बढ़िया लगा यार, अच्छा है, खराब नहीं था। जिसे खाने के बाद मैं चला बाहर क्योंकि सिर्फ 2 चीजों का बिल आया था 2.5